बुखार और अपना खांसी चल रही, बहुत बीमारी फैले अपना बानी चल रहे। तो चलो तुम्हारा कुआ पे चले। चलो तो मास्क नाक उठा लो तो जी, मास्क नाक ला लो तुम अपना। हमें तो जो पहनने। हाँ मैं तो जो लगाना। हमें तो जो पहनना। टूट हो गया ऐसे मास्क जी। अरे यार हम तो लगा ही नहीं रहो। हम ये सो लगा रहे हमसे उसो बन जात। ऐसो। हाँ लगा लो चलो। ऐसा नहीं लगा रहो। चलो चलें। हाँ चलें। एक बजा और ना दिया बजाओ। आवाज आ रही। नमस्ते। नमस्ते। हाँ तो चलो ठीक है तेरे को खांस रहा। चलो। ये कैसे आ रही है आवाज है ना खांसी की। चलो अच्छा देखें जाके। खांसी की नहीं पाई को अबे कास बन जा पाई। तो दूर रहो। भाई कहाँ होगा? बैठो। हाँ तुम दूर रहो बच्चा। तुम ना हो जानता है। भाई वो तो वो जा तो रहा है वो कोना बच्चा दूर रहो। तुम्हें खांसी चल रही है? हाँ। उठ जाओ यार उठ जाओ। अरे यार तुम ना हो जे यार। करो ना बस। आओ यार बच्चा। हम तो देखो जे रहे थे मुड़ रहा। दवाई खावा नहीं गया तुम इसे ना? दवाई का नहीं तो बाहर मगर दवाई। कहो तो पलस और डंडा मार रहेगा। तो काय जान लगा हाँ। सुबह लगा डंडा। पानी आनी तो नहीं पीने। हाँ। भले जो है पानी। पानी नहीं पिवा दो पानी। कछु देर में तो सांस ले लो पी लो। हाँ। चलो तो भाई। मोनी का बजे दवाई। है जाना। हाँ तो ठीक है हम जा रहा था घरे। हम तो इसी गांव में हो जाते। हमने की ना खांसी की आवाज आ रही। सो हमने भागा था। यार तो बजे जा है। हाँ चलो चले अपन ये हो जाए कोरोना अपन चलो। सबसे दूर है जो है। हाँ मास्क लगा लो अपना। अब ना करना का 2 गज की दूरी मां से जरूरी। हाँ। Prana